हाँ जी 13B एक्सरसाइज अपनी। सो टॉपिक का नाम है इंडिपेंडेंट इवेंट। सो टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो पहले आप गल करेंगे ये फॉर्मूले बारे, ठीक है। सो फॉर्मूले देखो की होंगे कि कोई दो इवेंट अपने, एक इवेंट ए है एक इवेंट बी है। सो दोनों ईवेंट अपने इंडिपेंड कदों होंगे उसका की फॉर्मूला है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। जो ये दोनों कंडीशन अपनी सैटिस्फाई हो जा कर रही हैं देन अपने दोनों ईवेंट की बन गए इंडिपेंड। सो इंडिपेंड का मतलब की है, देखो ध्यान कि जो कोई ईवेंट अपने ए ते बी, बी ईवेंट दी कोई मूवमेंट होने तो बाद, मूवमेंट होने तो बाद ईवेंट ए दी प्रोबेबिलिटी उपर कोई इफेक्ट ना पवे, कोई इफेक्ट ना पवे उन्हों कहें इंडिपेंडेंट ईवेंट। जिमें एज एग्जाम्पल देखो एक बॉक्स है उसदे विच चार रेड बॉल है पांच ब्लैक बॉल है, ठीक है। हुण प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड देखो कितनी है, 4/9, ठीक है। तो जे मान लो आपां पहला ब्लैक बॉल कड्डी बार, ठीक है, ब्लैक बॉल ड्रॉ कर ली। ब्लैक बॉल ड्रॉ करन तो बाद, ब्लैक बॉल ड्रॉ करन तो बाद फिर आपां रेड बॉल ड्रॉ की, ठीक है। तो रेड बॉल की प्रॉबिलिटी सेम होनी रहेगी 4/9, ठीक है। पहले तो आप रेड की प्रॉबिलिटी क्ढ़ी सिंपल 4/9, फिर आप ब्लैक बॉल की प्रॉबिलिटी क्ढ़ी वह भी कि 5/9। ब्लैक बॉल ड्रा करने तो बाद फिर आप रेड की प्रॉबिलिटी क्ढ़ी वो सेम हो ही रहेगी। सो जो आप ब्लैक बॉल ड्रॉ की है, ब्लैक बॉल तो बाद रेड बॉल के उपर कोई फर्क नहीं पिया, कोई फर्क नहीं पिया। जो एक ईवेंट दे मूव करन तो बाद दूजे ईवेंट के उपर कोई फर्क ना पवे, कोई इफेक्ट ना पवे उन्हें की कहिंदे इंडिपेंडेंट ईवेंट, ठीक है ना। हुण जिहड़ा इस टॉपिक दे विच देखो जिहड़ी 13B एक्सरसाइज है ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬੇਬਿਲਿਟੀ ਏ ਇੰਟਰਸੈਕਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਪ੍ਰੋਬੇਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਏ ਇੰਟੂ ਪ੍ਰੋਬੇਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਬੀ ਵਾਲਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਇਹ ਸਵਾਲ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਹੈ ਰੀਪਲੇਸਮੈਂਟ, ਇੱਕ ਹੈ ਵਿਦਆਊਟ ਰੀਪਲੇਸਮੈਂਟ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਰੀਪਲੇਸਮੈਂਟ ਹੈ उदो सिंपल आपां आही काम करांगे बिल्कुल, ठीक। जो विदाउट रीप्लेसमेंट है उदो थोड़ा पैटर्न चेंज हो जाऊगा। देखो ध्यान कि पहले आपां ये एग्जाम्पल करते हैं, कि एक बैग है जिसे 4 रेड है 5 ब्लैक है, ठीक है। टू बॉल और ड्रा, दो बॉल ड्रा की हैं, बोथ बॉल्स और ब्लैक विद रिप्लेसमेंट, ठीक है। सो की आंसर होगा देखो, ब्लैक बॉल है सो 5/9 पहली बारी भी, दूजी बारी भी 5/9, ठीक है।
ਸੋ ਆਨਸਰ 25/81 ਸੋ ਸੇਮ ਇਹ ਐਗਜ਼ੈਂਪਲ ਦੇਖੋ ਆਹੀ 4 ਰੈੱਡ ਹੈ 5 ਬਲੈਕ ਹੈ ਅਤੇ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਵਿਦਆਊਟ ਰੀਪਲੇਸਮੈਂਟ ਠੀਕ ਹੈ ਬੋਲਣਾ ਕੀ ਹੈ ਬਲੈਕ ਸੋ ਕੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਬਣ ਜੂ ਦੇਖੋ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ 5/9 ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਹੁਣ ਇੱਕ ਬਲੈਕ ਬੋਲ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਗਈ ਸੋ ਪਿੱਛੇ ਬਲੈਕ ਕਿੰਨੀਆਂ ਬਚੀਆਂ 4 ਟੋਟਲ ਬਚੀਆਂ 8 ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਬੋਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਆਪਾਂ ਐਡ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਵਿਦਆਊਟ ਰੀਪਲੇਸਮੈਂਟ ਵਾਲੇ ਸੋ ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਕਿੰਨਾ ਹੋਊਗਾ 20/72 ਕੱਟ ਕਰਕੇ 5/18 ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ 13B ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੀਪਲੇਸਮੈਂਟ ਅਤੇ ਵਿਦਆਊਟ ਰੀਪਲੇਸਮੈਂਟ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫੋਰਮੂਲੇ ਦੇ ਕੁਛ ਦੇਖੋ ਸੋ ਪਹਿਲਾ ਫੋਰਮੂਲਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਸਿੰਪਲ ਉਹੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਏ ਇੰਟਰਸੈਕਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਏ ਇੰਟੂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਬੀ ਸੋ ਇਹ ਫੋਰਮੂਲਾ ਕਦੋਂ ਅਪਲਾਈ ਹੋਊਗਾ ਜਦੋਂ ਏ ਐਂਡ ਬੀ ਆਪਣੇ ਕੀ ਹੈ ਇਨ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਈਵੈਂਟ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲਾ ਫੋਰਮੂਲਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੈ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਏ ਯੂਨੀਅਨ ਬੀ ਇਜ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 1 ਮਾਈਨਸ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਨੋਟ ਏ ਇਨ ਟੂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਨੋਟ ਬੀ ਠੀਕ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲਾ ਫੋਰਮੂਲਾ ਕੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦੇਖੋ ਕਿ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਏ ਨੋਟ ਇੰਟਰਸੈਕਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਨੋਟ ਏ ਐਂਡ ਬੀ ਸੋ ਕਿ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਏ ਨੋਟ ਏ ਇੰਟੂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਬੀ ਠੀਕ ਸੇਮ ਇਸੇ ਨਾਲ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਏ ਇੰਟਰਸੈਕਸ਼ਨ ਨੋਟ ਬੀ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਏ ਇੰਟੂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਨੋਟ ਬੀ ਠੀਕ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਨੋਟ ਏ ਐਂਡ ਨੋਟ ਬੀ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਨੋਟ ਏ ਇੰਟੂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਨੋਟ ਬੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਫੋਰਮੂਲੇ ਹੈ ਇਹ ਫੋਰਮੂਲੇ ਕਦੋਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਈਵੈਂਟ ਕੀ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਇਨਡੀਪੈਂਡ ਹੋਣਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ 13B ਦੇ ਕੁਛ ਸਿਲੈਕਟਡ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋ 13B ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਦੇਖੋ ਸੋ ਫਸਟ ਸਮ ਦੇਖੋ ਕਿ ਫਸਟ ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਪਾਰਟ ਦੋਨੋਂ ਸੇਮ ਹੈ ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਬੀ ਪਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਣਾ 0.6 ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਐਫ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਣਾ 0.2 ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਕੀ ਹੋਣਾ ਈ ਯੂਨੀਅਨ ਐਫ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 0.68 ਸੋ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਈ ਐਂਡ ਐਫ ਇਨਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੋਨੋਂ ਇਨਡੀਪੈਂਡ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਆ ਇਹਦਾ ਫੋਰਮੂਲਾ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਈ ਇੰਟਰਸੈਕਸ਼ਨ ਐਫ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਈ ਇੰਟੂ ਐਫ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇੰਟਰਸੈਕਸ਼ਨ ਲੱਭਾਂਗੇ ਸੋ ਕਿਵੇਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਦੇਖੋ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਈ ਇੰਟਰਸੈਕਸ਼ਨ ਐਫ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਈ ਪਲੱਸ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਐਫ ਮਾਈਨਸ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਈ ਇੰਟਰਸੈਕਸ਼ਨ ਐਫ ਸੋ ਕਿੰਨਾ ਹੋਊਗਾ ਈ ਜੂਨ ਐਫ ਸੋ 0.68 ਪਲੱਸ ਇਹਦੀ ਕਰੋ 0.6 ਪਲੱਸ 0.2 ਮਾਈਨਸ
इंटरसेक्शन, ठीक है, 0.68 इज इक्वल 0.8 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ. सो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन एफ इज इक्वल टू 0.8 माइनस 0.68. तो दोनों की माइनस करेंगे अपना, सो कितना आएगा 0.12. तो प्रोबेबिलिटी ई इंटू एफ कितना आएगा, देखो दोनों की मल्टीप्लाई 0.6 मल्टीप्लाई 0.2 0.12. सो इंटरसेक्शन इज इक्वल टू मल्टीप्लाई, सो जस्ट इट इज इंडिपेंडेंट. ठीक है, एक आप इस फॉर्मूले भी चेक कर सकते हैं. एक होर तरीका है, जो अपने को यूनियन यूनियन गिवन हो, एक फॉर्मूला पढ़ाई 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ई इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट एफ. इस फॉर्मूले भी चेक कर सकते हैं. सो देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई यूनियन एफ तो अपने को ऑलरेडी गिवन है, कि 0.68. ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ई चेक कर दे हम राइट हैंड साइड की, 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ई इनटू प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट एफ. 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ई अपने को है 0.6, प्रोबेबिलिटी नॉट ई कितना आएगा 1 दे विच माइनस करके 0.4. प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ अपने को है 0.2, नॉट एफ अपने को आएगा 0.8. सो 1 माइनस 0.32, तो 1 दे विचों करांगे माइनस 0.32 नू एस वे ना, सो 0.68 आ जाएगा. सो लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड, सो ए भी की है यस. इन्हां दोनों तरीकों दे नाल आपां चेक कर सकते हैं, ए फॉर्मूला लाके भी ते ए फॉर्मूला लाके भी. ठीक है, सो सेकंड सम देखो अपना, किहड़ा ए इवेंट है उहदे विच 1 है 2 है 3 है, जिहड़ा इवेंट बी है उहदे विच 4 है 5 है ते 6 है. 1 2 3 अपने की रेड दे विच है, ते 4 5 6 की है ग्रीन. ओके, है दोनों डाई दे विच ही. ठीक है, ये दोनों नंबर है, मैं रेड जो 1 2 3 उदो की है रेड, ईवेंट के 1 2 3 है, ग्रीन दे विच की है 4 5 6 है. ठीक है, हम जो ए ईवेंट वह की मने आप ईवन नंबर मने, ईवन नंबर. जो बी ईवेंट वह की है, नंबर इज रेड है, नंबर इज रेड. तो चेक करना इंडिपेंडेंट है कि है नहीं. तो ए दी सैंपल स्पेस की बनूगी, ईवन नंबर कितने 2 है 4 है ते 6 है, ते प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कितना हो गया 3/6. बी की है नंबर इज रेड, वो कितने कितने 1 है 2 है ते 3 है, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी वो भी 3/6 हो गया. हुण ए इंटरसेक्शन बी कढो, किन्ना आ रहा, दोनों ही कॉमन तो कल 2 ही है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी कितना हो गया 1/6 हो गया. सो चेक करना फॉर्मूले में, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू बी कितना आ रहा है 3/6 इंटू 3/6 कट करके आंसर 1/4 है, इज नॉट इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी है. सो ये दोनों अपने इवेंट इंडिपेंडेंट है नहीं गे, नॉट आ जाओ. ओके, हाँ जी, सो इस तो बाद जिन्ने भी सवाल बचे है 3 तो लैके 7 तक, मोस्टली सवाल सारे सेम ही है. सो अपना ये सिर्फ सवाल नंबर 6 सॉल्व करांगे, क्योंकि 6वें सवाल के जो बचे अपने 4 पार्ट है,
इन चारों पार्ट के सारे सवाल कंप्लीट हो जाएंगे, मैं सारे सवाल ये ऐड हुए हैं सारी। ठीक है, एक बार सवाल नंबर छे करेंगे, एक अद्धा कोई होर सवाल देख लेंगे अपना। ठीक है, सो पहले सात सवाल बिल्कुल छेवें सवाल वर्गे है बिल्कुल। ठीक है, सो अपना एक सवाल होर ट्राई करते हैं ये छेवां सवाल करने तो पहला। कि सवाल नंबर तीन देखो कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपने को होना है 0.3, तो प्रोबेबिलिटी बी कि 0.4 है। सो दोनों ईवेंट अपने की इंडिपेंडेंट है। ठीक है, सो ये इंडिपेंडेंट है तो लभा की पहले प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी लभना है। सो कि लभगे प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी, सो दोनों कर दो मल्टीप्लाई। सो मल्टीप्लाई कि 0.12। ओके, उस तो बाद प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी लभना है, चाहे तो ए फॉर्मूला लो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए प्लस बी माइनस इंटरसेक्शन, तो चाहे लगा लो आवला 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए इंटू नॉट बी, कोई मर्जी लगा सकते हैं। सो आप लगा देने क्योंकि सॉल्व करना ईजी हो जूगा, चाहे आ लगा लो, चलो आप लगा देने उपर वाला क्योंकि अपने को सारिया वैल्यू अपने को हैगी हैं। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कि 0.3, बी कि 0.4, इंटरसेक्शन 0.12। सो 0.7 माइनस 0.12, सो 0.7 के 0.12 माइनस कर दो, सो 0.58। सो तीजा पार्ट आप फाइंड करना है प्रोबेबिलिटी ऑफ ए बाय बी, तो ये आप 13 एज किया ही है प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसैक्शन अपॉन प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। इंटरसैक्शन कि 0.12 है, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कि 0.4 है। सो मैं सॉल्व किमें करा, देखो सॉल्व किमें करा, इन बिल्कुल ईजी वे ना करेंगे, अपना इतने डिवाइड पा लो। ठीक है, सो 12/100 डिवाइड मल्टीप्लाई 10/4 बन जाओ, ये कटिंग कर दो 3/10, सो आंसर 0.3। ठीक, सो इस दिन ही आप फाइंड करना है प्रोबेबिलिटी ऑफ बी बाय ए, ये तुसी अपने आप करना है, सेम ही फॉर्मूला लगाना है, थोड़ा चेंज है प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसैक्शन बी बटा प्रोबेबिलिटी ऑफ ए, मतलब कि ये जी कैलकुलेशन वाली बिल्कुल सेम ही स्टेप है। ठीक है, ये तुसी अपने आप ट्राई करना है। ओके, इस तो बाद अगला सवाल देखो, कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अपन की होना है 1/2, प्रोबेबिलिटी बी की होना अपने को 7/12। फाइंड करना है प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट, सॉरी प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए और नॉट बी अपने को होना है 1/4। तो चेक करना दोनों इंडिपेंडेंट है कि है नहीं। ठीक है, सो देखो नॉट ए, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए और नॉट बी द की फॉर्मूला, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट बी। सो राइट हैंड साइड चेक करेंगे आप, सो नॉट ए कि 1/2, नॉट बी कि 5/12, सो 5/24 नॉट इक्वल टू 1/4। सो यदा कि मतलब जेडे ये दोनों ईवेंट है अपने इंडिपेंड है नहीं गे नॉट। हाँ जी, हम आप सवाल नंबर छे देखो कि छेवें सवाल में चार पार्ट है। ठीक है, सो चारे पार्ट ध्यान देख लो जी। प्रोबेबिलिटी ए की आप 0.3, प्रोबेबिलिटी बी की 0.6,
सो इन चार पार्ट के अपने सारे फॉर्मूले सारे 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 फॉर्मूले रिवाइज हो जाएंगे। ठीक है, तो देखो प्रोबेबिलिटी ए एंड बी आप फाइंड करना है। सो यदा की फॉर्मूला, प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू बी। सो दोनों करो मल्टीप्लाई, जीरो पॉइंट अठारह। ठीक है, उस तो बाद प्रोबेबिलिटी ए एंड नॉट बी की कंडीशन है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू नॉट ऑफ बी। सुन आप ये फॉर्मूले क्यों अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि अपने जोड़े ईवेंट हैं दोनों ईवेंट की है इनडिपेंड है। ठीक है, सो प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए कि आएगा 0.7, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट बी कि 0.4। ठीक है, सो कि हमें वैल्यू पर पुट करेंगे, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए 0.3, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट बी 0.4, तो 0.12। ठीक, सो इधर रिपीट ही हो गया बोला। देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूनियन बी, सो इन करने दो तरीके है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए प्लस बी माइनस इंटरसेक्शन, या तो ये लगाओ या ए वाला 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट बी। सो अपन ए वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, देखो 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए कितना 0.7 इंटू 0.4, 1 माइनस 0.28, 1 दे विच्चों 28 करांगे माइनस 0.72। ठीक है, उस तो बाद देखो लास्ट पार्ट कि नैदर ए नॉर बी, प्रोबेबिलिटी नैदर ए नॉर माय यूनियन नॉर बी कॉम्प्लीमेंट, मतलब नॉट ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट कि करूगा, नॉट ए दी प्रोबेबिलिटी इनटू प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट बी। ठीक है, सॉल्व करो 0.7 इंटू 0.4 0.28। तो इन अपना उंज भी कर सकते हैं कि ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट है, तो ए यूनियन बी नू 1 दे विचों माइनस कर दो, आप ए भी कर सकते हैं 1 माइनस 0.72 0.28। ठीक है, सो इससे छेवें सवाल दे विच एक होर सवाल है, इस बी पार्ट थोड़ा जा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट लग गया तो आप वही सॉल्व करते हैं। देखो प्रोबेबिलिटी ए दिती है 1/2, ए यूनियन बी दिती है, सो लभना की है प्रोबेबिलिटी ऑफ बी फाइंड करना है। ठीक है, सो सेम वही फॉर्मूला, ए यूनियन बी इज इक्वल टू 1 माइनस नॉट ए इनटू प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट बी। ए यूनियन बी कितना 3/5 है, इज इक्वल टू 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए वही 1/2 आ जाऊ, तो नॉट बी कितना आ जाऊगा 1 माइनस बी। ठीक है, सो पूरी इस टर्म आप इधर ले जाने, तो 3 आप इधर ले जाने, सो कंडीशन की बन जाऊ 1/2
इंटू वन माइनस पी इज इक्वल टू वन माइनस थ्री बाय फाइव, ठीक है, से बन जू वन बाय टू इंटू वन माइनस पी इज इक्वल टू टू बाय फाइव, ओके, तो वन माइनस पी इज इक्वल टू फोर बाय फाइव आएगा, तो पी इज इक्वल टू वन माइनस फोर बाय फाइव इन सॉल्व करेंगे पी की वैल्यू वन बाय फाइव आ जाओ, ठीक है। सो इस अपनी जो थर्टीन बी एक्स है वो पहले सत्त सवाल जो सेम इको ही है वो सॉल्व कर चुके हैं। हाँ जी अगे सम नंबर एट देखो, एट दे दो पार्ट है फर्स्ट सैकेंड, सो दोनों सेम है, आप फस्ट पार्ट सॉल्व करा सैकेंड सेम इस तरह ही है। एक कोइन थ्राइज कोई कोइन तीन बारी टॉस किया गया है, सो एंड ऑल एट आउटकम अठ आउटकम कि बन गया देखो, सो दोनों तिने बारी हैड आजगा तिने बारी टेल आजगा, सो दो बारी हैड फिर हैड टेल हैड टेल हैड हैड दो बारी टेल फिर हैड टेल हैड टेल टेल ये बन गई सैंपल स्पेस। सो जो ए इवेंट की अपना फस्ट थ्रो रिजल्ट इन हैड के पहली बारी हैड आवे, सो पहली बारी हैड कितने आ रहा तिने बारी हैड च आ रहा हैड हैड टेल हैड टेल हैड ते हैड टेल टेल ते प्रोबेबिलिटी ऑफ ए किन्ना अपना चार बटा अठ कटिंग करके वन बाय टू। तो बी इवेंट कहता अपना लास्ट थ्रो इन टेल कि लास्ट दे टेल आवे, सो केड़ी केड़ी इवेंट है हैड हैड टेल ट्रिपल टेल टेल हैड टेल हैड टेल टेल ते प्रोबेबिलिटी ऑफ बी किन्ना ए भी फोर बाय एट है कैंसल करके वन बाय टू आजू, ठीक है। तो हूँ आप करना कि प्रूफ न इंडिपेंड, सो इंडिपेंड वाला वही फॉर्मूला ए इंटरसैक्शन बी इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी है ना। सो देखो कि प्रोबेबिलिटी पहला ए इंटरसैक्शन बी लगभगे, तो देखो एक तो इंटरसैक्शन आ रहा है, ठीक है, हैड टेल हैड है नी हैड टेल टेल ये भी पे हैड टेल टेल, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसैक्शन बी कितना होगा दो बटा अठ कट के एक बटा चार। हम चेक करना प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी वन बाय टू इंटू वन बाय टू कट ऑफ वन बाय फोर, सो ये इक्वल आ गई प्रोबेबिलिटी ए इंटरसैक्शन बी दे इक्वल आ गया, दैन यस इट इज इंडिपेंड, ठीक है। सो भी जो सैकेंड पार्ट ऑफ सेम इस तरह ही इस सैंपल स्पेस की हेल्प के नाल सॉल्व कर सकते हैं, वो तुम अपने आप ट्राई करना। सो हम यह बी पार्ट उपर आज कि यह डाई थ्रो की है, सो डाई दे विच सैंपल स्पेस बन गए वन टू थ्री फोर फाइव ते सिक्स। सो जो ई ईवेंट है वह कि मल्टीपल ऑफ थ्री है, मतलब थ्री ते सिक्स ये आजगा, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई कि आजगा दो बटा छे कट के एक बटा तीन, ठीक है। जो एफ ईवेंट है वह की है ईवन नंबर है, सो वो दो आजगा चार आजगा तो छे आजगा, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ कि तीन बटा छे कट के एक बटा दो। तो प्रूफ करना आपां नूं इंडिपेंडेंट ही, सो हुण आपां इहदी इंटरसैक्शन लभांगे, दोवां की इंटरसैक्टिंग आता छे कला
ते प्रोबेबिलिटी ई इंटरसैक्शन एफ किन्ना आएगा एक बटा छे। तो इंडिपेंडेंट चेक करने का फॉर्मूला अपना आही है प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ करांगे आप 1/3 इंटू 1/2 इज इक्वल टू 1/6। तो 1/6 की इक्वल है प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसैक्शन एफ दे। तो देन यस ए भी अपना की है इंडिपेंडेंट है। हाँ जी सम नंबर 9 देखोगे। सो 9 के तीनों पार्ट बिल्कुल सेम है। सो आप कोई यदा एक पार्ट सॉल्व करांगे। सो उमी 52 कार्ड है आ दो ईवेंट है ई तो एफ दोनों की आप इंडिपेंडेंट प्रूफ करने हैं। ठीक है दोनों आप की है इनडिपेंडेंट प्रूफ। सो देखो किमें करांगे। फिर ई ईवेंट है वो की है सारे पत्ते स्पेड के हो स्पेड के मतलब कि जिन्होंने आप कहने हुक्म के पत्ते हो पंजाबी जो अपना इस तरह होंगे इस तरह। सो ये 1 भी आ जाता 2 भी आता 3 भी 4 भी 5 भी 6 भी 7 भी 8 भी 9 भी 10 फिर जे आता फिर क्यू आता फिर के आता फिर हुक्म आता। प्रोबेबिलिटी ऑफ ई कि 13/52। ठीक है फिर एफ कहते जके एस हूँ जके कह एक जक होंगे हुक्म का इस तरह एक होंगे एवला एक होंगे डायमंड का। ठीक है स्पेड हार्ट एक होंगे कुछ इस तरह जी पंजाबी चिड़िया कहते हो इंग्लिश पता नहीं। ठीक है सो प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ किन्ना आएगा 4/52 कट के 1/13 इनू कट के 1/4। हम ई इंटरसैक्शन एफ हम दोवों की इंटरसैक्शन सिर्फ आई एक पत्ता आ रहा है जोड़ा अपना हुक्म का जक्का होंगे ई। सो वो प्रोबेबिलिटी कितनी है 1/52। ठीक है प्रोबेबिलिटी ई इंटरसैक्शन एफ कितनी है 1/52। तो चेक करना इंडिपेंड। सो प्रोबेबिलिटी ई इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ करो सो एक ये इक्वल आ गई प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसैक्शन एफ दे। सो इट मीन एक ही अपना इंडिपेंड है। ओके सो सेकंड पार्ट भी बिल्कुल सेम इस नाल ही है। सो थर्ड पार्ट थोड़ा जहा डिफरेंट है उस और आ गया पर है बिल्कुल ईजी इस वे नाल ही करना है कि जरा एफ कार्ड की है उस किंग और क्वीन है। ठीक है तो जरा एफ है वो की है क्वीन है और जैक है। ठीक है सो प्रोबेबिलिटी ई अपना की है देखो ये कि हुण किंग किन्ने 4 किंग होंगे है तो 4 ही क्वीन होंगी है विचाले पता और बने प्लस कि दोवों की प्रोबेबिलिटी कर दो ऐड कि 8/52। ठीक है तो 4 ही क्वीन होंगे 4 ही जेक होंगे तो प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ कि आजगा ये भी 8/52 आजगा। ठीक है कटिंग कर दें 2/13। हुण ई इंटरसैक्शन एफ दोवों की इंटरसैक्शन खाली क्वीन आ रही है सो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसैक्शन एफ कि 4/52। हुण चेक करना है इंडिपेंडेंट है कि है नहीं। सो प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटू एफ कर दें आप 2/13 इंटू 2/13 कि 4/169 नॉट इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसैक्शन एफ मतलब नॉट इक्वल टू
4 by 52. सो फिर ये अपना इंडिपेंड है नहीं का, ठीक है। फिर सेकंड पार्ट वो सिंपल ही है, ये वर्गा सॉल्व हो जाएगा। फिर सम नंबर 10 है, ये अपने हैंट के ऑलरेडी गिवन है, ठीक है। सो अगे सम नंबर 11 देखो। सो सम नंबर 11 अपना सेकंड टाइप का सवाल आ गया, सेकंड टाइप विदाउट रिप्लेसमेंट। विदाउट रिप्लेसमेंट ये गल याद रखनी, जेड़ा ईवेंट अपन ड्रा कर लिया, जेड़ा ईवेंट अपन ड्रा किया उन्होंने दोबारा इनकलूड नहीं करना, दोबारा इनकलूड अपना नहीं करना, ठीक। सीधी गल याद रखनी है। हम देखो टू कार्ड आर ड्रॉन, दो कार्ड ड्रा किए एंड विदाउट रिप्लेसमेंट है, ठीक है। फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट बोथ कार्ड आर ब्लैक, प्रोबेबिलिटी करनी है ब्लैक कार्ड की। सो देखो किन्नी आऊगी, सो पहला ब्लैक कार्ड किन्नी 26 है, 26/55, ठीक है। हुण देखो जो ब्लैक कार्ड आपां एक बार कढ़ता, ठीक है, इत्थों ले देखो 26 पत्ते पे कुछ इस तरह, इन्हां विचों एक पत्ता आपां बाहर कढ़ता, उन्होंने दोबारा इनकलूड नहीं करांगे, दोबारा इनकलूड नहीं करांगे। तो पिछे किन्ने ब्लैक कार्ड बचे है, 25 बचे है, ठीक है। पर पिछे ब्लैक कार्ड तो 25 रह गए, अपने 25 रह गए, फिर 25 के नाल अपने को टोटल किन्ने रह गए, 51 रह गए। सो 26/52 × 25/51, तो इन्हों पर सॉल्व कर दें, कट के 1/2, सो 25/102। सो ये अपना ये आंसर है, ठीक है। बस इन्नी गल दिमाग च रखनी विदाउट रिप्लेसमेंट वाले, जिहड़ा पहला पत्ता बाहर निकल गया उन्हें दोबारा इनकलूड नहीं करना। तो इन्हें प्रॉपर तरीके नाल किवें करना, देखो किवें लिखांगे, जिथे विदाउट रिप्लेसमेंट आ गया उत्थे आपां हमेशा कॉम्बीनेशन वाला फॉर्मूला लगावांगे, NCR वाला, किवें। सो देखो ब्लैक पत्ते किन्ने 26 है, 26 चों किन्ने बाहर आ गए, 2 निकल गए, C2, तो टोटल किन्ने 52 दे विचों C2। आ फॉर्मूला अप्लाई करांगे कॉम्बीनेशन वाला, जिथे विदाउट रीप्लेसमेंट आ गया, सो लगा दो 26 Fs / 2 Fs / 24 Fs / 52 Fs / 2 Fs / 50 Fs, 2 ना 2 कैंसल हो जूगा, तो 26 × 25 × 24 Fs / 52 × 51 × 50 Fs / 2 सो इज नॉट, सो बचा 26/25/51. सो इस तरीके ना ये स्टेप बने, ठीक है। सो मुकदी गल दिमाग च रखनी है, जिथे विदाउट रीप्लेसमेंट आ गया अपन जिहड़ा पत्ता जिहड़ा भी ईवेंट बाहर कढ़िया उन्हों दोबारा इनकलूड नहीं करना, मतलब कट डिक्रीजिंग ऑर्डर दे विच चलना। सो प्रॉपर तरीका की है, जिथे विदाउट रीप्लेसमेंट आ गया उत्थे आपां कॉम्बीनेशन वाला फॉर्मूला अप्लाई कर देना इस तरीके नाल, ठीक है। अगे देखो सम नंबर 12, देखो सम नंबर 12 है वो पेपर दे विच सवाल आ सकता है, कि देखो कि स्टूडेंट ए है उदे मतलब द प्रोबेबिलिटी ऑफ स्टूडेंट ए पासिंग, स्टूडेंट ए दे पास होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 3/7 है, तो बी स्टूडेंट की कितनी है, 5/7 है, ठीक है। दो ईवेंट पास होंगे, ओनली ए पास हो, पहला पार्ट कहना कि ओनली ए पास, कि दोनों ईवेंट की अपने इंडिपेंड है। जे ए पास होंगे इट मीन बी की होंगे फेल होंगे, तो की बनगा फॉर्मूला, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू नॉट ऑफ बी हो गया,
सो ए की वैल्यू किन्नी 3/7 है, बी कि नॉट ऑफ बी कि 1 के करो माइनस कि 2/7 कि 6/49। ठीक है, उस तो बाद सैकेंड पार्ट देखो, ओनली वन ऑफ दैम कि एक ही पास हो, जाना ए पास हो जाए बी हो की हो जूगा फेल हो जूगा, या फिर प्लस पा के कि ए फेल हो जाए बी पास हो जाए ता ही ओनली वन ऑफ दैम बचूगा, है ना। तो लगा दो फॉर्मूला, प्रोबेबिलिटी ए कितनी है 3/7 है, नॉट बी कितना है 2/7 प्लस नॉट ए कितना आजूगा 4/7 आजूगा, बी कितना है 5/7। सो 6/49 प्लस 20/49 26/49 यदा की है आंसर है। ठीक है, जो साम नंबर 13 है ये अपना एक्स ए विच सॉल्व कर चुके हैं कि 2 डाई है, तो ये 2 डाई से अपना थ्रो कितनी है तो वही सैंपल स्पेस कुछ इस तरह बनूगी, वन वन तो लैके 6/6 तक। हूँ इस 2 इवेंट है, पहला इवेंट की है जो डिफरेंट होना डिफरेंट। ठीक है, सो डिफरेंट ईवेंट अपने को केड़ी होंगे ये 1/2 आजूगा, 1/3 आजूगा, 1/4 आजूगा, 1/5, 1/6, 2/1, 2/3, 2/4, 2/5, 2/6, 3/1, 3/2, 3/4, 3/5, 3/6, 4/1, 4/2, 4/3, 4/5, 4/6, 5/1, 5/2, नाल 6/1 ही ले चलो, 5/3, 6/3, 5/4, 6/4, 5/6, 6/5। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए किन्ना अपने को 30/36। ठीक है, सो बी ईवेंट आप फाइंड करना है, फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट ईवेंट सम ऑफ नंबर डाई इज 4। वो डाई चकने जो सम 4 बनता है, 1/3 हो गई, में 2/2 हो गया, तो 3/1 हो गया, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कि आ गया 10/36। उन्हें फाइंड करना आप, तो आप गिवन है तो फॉर्मूला की बन गया प्रोबेबिलिटी ऑफ बी बाय ए, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी बटा प्रोबेबिलिटी ऑफ ए। हूँ इन्होंने दोनों की इंटरसेक्शन कितनी आऊगी, आ वाली होगी 2, इंटरसेक्शन 2 इवेंट होंगे 2/36, ए कि 30/36। ठीक है, इन्हें सॉल्व करके अपना की है आंसर आजूगा। ठीक, हाँ जी, सम नंबर 14 देखो अपना ही बोला कि बॉक्स ऑफ ऑरेंज है तो रैंडमली सिलेक्ट किए ऑरेंज ड्रा विदाउट रीप्लेसमेंट, सो केड़ी कंडीशन आ गई विदाउट रीप्लेसमेंट। सो जिथे विदाउट रीप्लेसमेंट आ जाए उत्थे आप कॉम्बीनेशन अप्लाई करना है, तो या फिर ये समझो जेड़ा ईवेंट एक बार बाहर निकल गया वो दोबारा आप इनकलूड नहीं करना। सो आप ऑरेंज सिलेक्ट करने हैं किन्ने, वो भी 3 ऑरेंज आर गुड, गुड ऑरेंज की सिलेक्ट करने हैं। सो प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है 15 ऑरेंज आउट ऑफ 12 आर गुड 3 आर बैड अप्रूव फॉर सेल। ठीक है, 15 टोटल ऑरेंज है जिस 12 गुड है 3 बैड है। ठीक है, इफ ऑल 3 ऑरेंज आर गुड दैन द बॉक्स इज अप्रूव्ड फॉर सेल अदरवाइज रिजेक्ट, कि जो अपने ऑरेंज की गुड हो उदो आप सेल करा, जे गुड नहीं हो रिजेक्ट करा, तो प्रोबेबिलिटी लभनी सेल की। सो इट मीन जो सेल की प्रोबेबिलिटी लभनी है तो अपने ऑरेंज की है गुड होने चाहिए है। सो
सो देखो टोटल किन्ने ऑरेंज है 15, जिद चो 12 अपने की है गुड है तो बैड अपने किन्ने 3 है। सो प्रोबेबिलिटी ऑफ गुड लभनी है मैं सेल जो गुड है ताई सेल होंगे ठीक है। सो देखो विदाउट रीप्लेसमेंट तो पहला किन्नी 12/15 क्योंकि 3 ऑरेंज आप सिलेक्ट करने हैं। सो जो एक ऑरेंज बाहर निकल गया पिछे रह गए 11 गुड ऑरेंज 11 रह गए तो टोटल किन्ने 14 रह गए। फिर एक होर बाहर निकल गया पिछे 10 गुड रह गए टोटल 13 रह गए ठीक है। तो इन सॉल्व कर देने पा आ 3 दे टेबल कट दो 4/5 इनू कटो 5 टेबल 2 1 4 × 11 = 44 13 × 7 = 91। सो ये अपना कि आंसर है। तो ये करना इन कॉम्बीनेशन और फिर की करा 12C3/15C3 सो 12C3/12 × 3 × 9 × 15 · 3 · 12 जो इन सॉल्व करेंगे सेम अपना यही स्टेप बन जूगा ठीक है। कोई मर्जी मैथड ला के सॉल्व कर सकते हैं। वैसे ये वाला मैथड ज़्यादा इफेक्टिव है जो पेपर चाहे इस तरीके ना करा तो ठीक है। सो जो सम नंबर की है 15 है वो रिपीट हो चुके 8वें का बी पार्ट जो आप सॉल्व किया है दोनों बिल्कुल सेम है ठीक है। ये आप ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं रिपीट हो चुके हैं। अगे सम नंबर 16 देखो ये वाला देखो कि दो बोर्ड अपन ड्रा कीती हैं विद रीप्लेसमेंट। सो रीप्लेसमेंट मतलब जिथे आ जाए उत्थे अपन जिहड़ी चीज़ ईवेंट बाहर कढ़िया उन्हूं फिर इनकलूड करांगे मैं सिंपल वे नाल सवाल कढ़ांगे जिवें पहलां कढ़दे आए हैं पर जिथे विदाउट रीप्लेसमेंट आ जाए उत्थे अपन कॉम्बीनेशन अप्लाई करना अदरवाइज सवाल सिंपली सॉल्व करना। सो बॉक्स विच की है 10 अपने कोल की ब्लैक बॉल है तो रेड किन्नी है 8 है तो दो बॉलों सिलेक्ट कीतियां है। सो दोनों बॉल किन्नी होन रेड होन सो दोनों बॉल की रेड होन पहला पार्ट की है बोथ आर रेड। सो की कंडीशन होगी 8/18 क्योंकि रेड बॉल किनिया 8 है टोटल किनिया है दोनों ऐड करिए 18 फिर दूजी बारी 8 बॉल रहनी है रेड बॉल सेम ओनी ही रहनी है 8/18 ठीक है। क्योंकि अपने को की है वर्ड की रीप्लेसमेंट मतलब जोड़ा ईवेंट बाहर कढ़िया है ना बॉक्स विच जी आप रेड बॉल कढ़ी फिर पा दी जे कि विदाउट रीप्लेसमेंट आ फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर चलन लग पा ठीक है। सो जिथे रीप्लेसमेंट है उत्थे सिंपल वे नाल सवाल करांगे ओके। सो इन सॉल्व कर दें 4/9 कटिंग करिए 4/9 16/81 ठीक। सो हम देखो ये की कहानी है सैकेंड पार्ट देखो ध्यान कि फस्ट बॉल इज ब्लैक कि पहली बॉल की है प्रोबेबिलिटी ऑफ ब्लैक होगी इन टू सैकेंड बॉल की है रेड होगी प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड। सो प्रोबेबिलिटी ऑफ ब्लैक किन्नी है 10/18 इन टू प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड किन्नी आ जूगी 8/18 तीनों सॉल्व कर दें 5/9 4/9 सो आंसर 20/81 ये सी सेकंड पार्ट। हम थर्ड पार्ट ध्यान ना समझो ये वो भी सेम ये वर्ग ही है कि वन ऑफ दम ब्लैक अदर इज रेड कि मान लो दो बॉल ड्रा कीती हैं। सो पहली की है ब्लैक है दूजी की हो जूगी रेड हो जूगी प्लस हो सकता पहली बॉल रेड होवे दूजी की हो जाए ब्लैक हो जाए क्योंकि ये ना उन्हें कोई कंडीशन नहीं लाई
जो पहली बारी दो बॉलर ड्रा की थी, पहली ब्लैक हो गई, दूजी रेड हुई। जो दूजी बारी फिर ड्रा की थी, हो सकता है पहली रेड हो जाए दूजी ब्लैक हो जाए, कोई कंडीशन यदि उपर अप्लाई नहीं हुई, तो ही अपना यह रिजल्ट लाया। जो जो सैकेंड पार्ट थीगा ओदे विच क्लियर सी अपन कि पहली बॉल की ब्लैक ब्लैक है, दूजी रेड है। ठीक है, इतने अपन क्लीयर नहीं सी ये चीज़। सुन आप सिंपल इतने वैल्यू भर देंगे, प्रोबेबिलिटी ऑफ ब्लैक कि दस बटा अठारह गुना अठ बटा अठारह प्लस फिर सेम हुई है अठ बटा अठारह गुना दस बटा अठारह, पाँच बटा नौ, चार बटा नौ, चार बटा नौ, पाँच बटा नौ, सो वी बटा इक्यासी प्लस वी बटा इक्यासी ऐड करके आंसर हो 40/81। ठीक है, सो ये अपना की आंसर है। हाँ जी, अगे सम नंबर देखो 17 18 ते ये वाला 20। जो सम नंबर 19 है ये तो अपना 22 थ्योरम दे कॉन्सेप्ट नाल होगा, इन आप बाद च करांगे। ठीक है, सम नंबर 17 18 ते 20 बिल्कुल सेम है, बिल्कुल तीनों सवाल की अपने सेम है। ठीक है, सो हुण आपां इहदा इन्हां तिन्नां च कोई एक सवाल सॉल्व करांगे। देखो, सो सम नंबर 17 देखो कि ब्लैक बॉल 10 है, वाइट बॉल 5 है, ब्लैक कितनी है 10 है तो वाइट कितनी है 5 है। तो कंडीशन जो दो बॉल ड्रा करनी है, ठीक है, बट कंडीशन की है विदाउट रीप्लेसमेंट। की कंडीशन आ गई, विदाउट रीप्लेसमेंट। तो बॉलों जो दो फाइंड करनी कि दोनों बोथ ड्रॉ आर ब्लैक, तो दोनों बॉल क्यों ना बोथ बॉल आर ब्लैक, बोथ मीन्स टू। सो जो विदाउट रीप्लेसमेंट आ जाए तो फॉर्मूला की बन जाओ अपना, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ब्लैक 10/15। ठीक है, सो 10/15 है। सो जो पहली ब्लैक बॉल बाहर निकल गई, सो पिछे ब्लैक कितनी रह गई 9, तो टोटल कितनी 14। सो इन सॉल्व करके अपना आंसर आ जाएगा 2/3, सो 3/7। ठीक है, तो अगे देखो सम नंबर 18 ये कर लेने कि वाइट बॉल कितनी है 10 है, तो ब्लैक कितनी है 15। सो दो बॉल ड्रा कीती हैं विदाउट रीप्लेसमेंट, बॉलों दो ड्रा कीती हैं, दोनों की है विदाउट रीप्लेसमेंट। सो पहली बॉल वाइट हो गई, दूजी बॉल की है ब्लैक हो गई, फर्स्ट बॉल की अपनी वाइट प्लस इनटू ते सेकंड बॉल की होए ब्लैक। ठीक है, तो कंडीशन की विदाउट रीप्लेसमेंट, विदाउट रीप्लेसमेंट। सो सिंपल ही है, सो पहला वाइट बॉल कितनी है 10, सो 10/25। ठीक है, फिर दूजी वारी केड़ी बॉल है ब्लैक, सो ब्लैक कितनी है 15। हुण कंडीशन की है विदाउट रीप्लेसमेंट, मतलब जिहड़ी बॉल एक बाहर निकल गई दोबारा इनक्लूड नहीं होंगी, भावें वाइट निकल गई। सो जो वाइट बॉल बाहर कढ़ी है फिर पिछे टोटल कितनी रह गई 24 रह गई ना। ओके, फिर इन सॉल्व कर देंगे आप, 2/5 कटे 3 8 ते 4, आंसर 1/4। तेनों प्रॉपर तरीके नाल किवें करना देखो, फिर कॉम्बीनेशन दे तरीके नाल कि बॉलां दो ड्रा कीतियां, सो इत्थे आ जाऊगा 25 + 2 कि टोटल दे विचों दो बॉलां बाहर निकल गईआं। सो पहली बॉल कीड़ी वाइट, सो 10/1 इंटू सैकेंड बॉल कीड़ी ब्लैक 15/1। सो इस प्रॉपर तरीके नाल सॉल्व करके ये स्टैप बन जाओ। ठीक है, कॉम्बीनेशन नाल। ओके,
जो सम नंबर 20 वो भी बिल्कुल सेम आई है। वो भी देखो किमें करना है, ये भी हैंड आप दे दें कि तीन की ये कार्ड के पत्ते है, तीनों की विदाउट रीप्लेसमेंट है। ठीक है, सो कंडीशन पहले दो कार्ड की अपने किंग होना, पहले दो कार्ड के किंग, तीजा की है जग्गा हो। डायरेक्ट तरीके करते हैं, एक तो की फर्स्ट किंग होना, एक की है एक हो। पहले दो फर्स्ट टू, तो थर्ड की अपना जग्गा हो। कंडीशन की है विदाउट रीप्लेसमेंट। पहले डायरेक्ट तरीके करते हैं, किंग किन्ने चार, चार बटा 55 गुना। सो पहला किंग बाहर निकल गया, फिर किंग तीन रह गए, तीन गुना 51। सो किंग के दोने पत्ते हो गए मल्टी, जक्के किन्ने हैं चार, तो टोटल पत्ते किन्ने रह गए 50। ठीक है, सो इस तरीके से सवाल सॉल्व करांगे। तो इन कट दो 1/13, तो होर इन 2/25। ठीक है, 13, 3, 51 कट के 17 रह गया। सो इन्हें मल्टीप्लाई करें 2/55, सो 25 अपना की आंसर है। ठीक है, तो जी कॉम्बीनेशन के तरीके करना, देखो तीन पत्ते ड्रा करने ना, 3 नीचे आ जाऊ 52C3 आ जाऊगा। ठीक है ना, सो किंग दे विचो दो पत्ते है 4C2 इंटू जक्के विचो एक 4C1। ये प्रॉपर तरीके अपन लिख सकते हैं कॉम्बीनेशन नाल भी। ठीक है ना, तो फिर सॉल्व करके आई स्टेप बन जूगा। ठीक है, अभी सम नंबर 21 ये थोड़ा डिफरेंट सवाल है, इनू ध्यान ना देखो जी कि ये बैग कंटेन 6 वाइट 7 ब्लैक बॉल है, क्योंकि बैग ए है जी 6 वाइट बॉल है 7 ब्लैक बॉल है, बैग बी है जी 4 वाइट है 5 ब्लैक है। ठीक है, फिर कहते हैं ए बॉल इज ट्रांसफर फ्रॉम ए टू बैग बी। यही गल ध्यान ना देखो कि एक बैग ए बैग दे विच्चों बी बैग दे विच्च बॉल ट्रांसफर की है, फिर जो बॉल ट्रांसफर ट्रांसफर करती दैन बॉल ड्रा फ्रॉम बैग बी, कि बैग बी दे विच्चों बॉल कढ़नी है, प्रोबेबिलिटी लभनी है जी बैग बी चो बॉल कढ़ी की है वाइट हो। ठीक है, वो की है वाइट हो, ध्यान देखियो पहले तो ए बैग चो प्रोबेबिलिटी, सॉरी ए बैग जी बॉलना पई है वो बैग बी दे विच्च एक बॉल जाऊगी। हुण हो सकता जी बॉल एक जाऊगी वह हो सकता वाइट हो सकता ब्लैक हो। ठीक है, फिर कहते बैग बी दे विच्चों जी बॉल ड्रा करनी वो कि वाइट हो बैग बी दे विच्चों। हुण इस सवाल दे विच दो केस बन गए, दो केस ध्यान नाल। हुण जिहड़ा सैकेंड बैग है उहदे विच तों आपां वाइट बॉल ड्रा करनी है सैकेंड बैग दे विच्चों, हम इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ वह बॉल लगेगी भावें वाइट लग जाए भावें ब्लैक लग जाए वह बॉल लगू जी आप बैग ए दे विच्चों, बैग ए दे विच्चों ड्रॉ करांगे। ठीक है, वह प्रोबेबिलिटी ए दे नाल मल्टीप्लाई होगी। हम किवें देखो हम ए दा की मतलब, क्यों क्योंकि केस दो बन गए। मान लो पहला केस है वो भी मान लो आप बैग ए दे वाइट बॉल ड्रा करती ए बैग दे इंटू बैग बी विचों वाइट बॉल ड्रा की है, दोनों की मल्टीप्लाई कर दो। केस दूजा की है, दूजे बैग चो वाइट बॉल कढ़नी कढ़नी है, हो सकता पहले बैग दे ब्लैक बॉल ड्रा कर लिए, इन्हों दोवों की मल्टीप्लाई कर दो प्रोबेबिलिटी की, फिर दोनों ऐड कर दो। ठीक है, एवें करना सवाल ये, बस इन्नी गल दिमाग रखनी है कि दूजे बैग दे विच्चो तां वाइट बॉल ड्रा करनी करनी है, क्योंकि उन्हें क्या है बैग बॉल ड्रा फ्रॉम बैग बी द फाइंड प्रोबेबिलिटी बॉल ड्रा इज द वाइट, कि दूजे बैग चो वाइट बॉल निकलनी है। हुण जिहड़ा
ए बैग चो जी देखो दूजे बैग बैग बी दे विचों तां वाइट बॉल निकलनी निकलनी है क्योंकि केस दो बन गए। हुण बैग ए दे विचों जिहड़ी बॉल ड्रा करांगे भावें वाइट कर लो भावें ब्लैक कर लो, जिहड़ी बॉल ड्रा करांगे ओह वाइट दूजे बी बैग दे इवेंट नाल की है मल्टीप्लाई हो जूगी। सो देखो सवाल किवें करना है प्रॉपर तरीके नाल। देखो पहली बारी बैग ए दे विच किहड़ियां बॉलां है किन्नियां बॉलां है, छे तां वाइट है ते सत्त की है ब्लैक है। ते बैग बी दे विच किन्नियां बॉल है, चार वाइट है ते पंज ब्लैक है ना। हुण देखो ध्यान नाल कि ब्लू पेन वर्त के मैंने है ठीक है बैग बी। ते उस तो बाद कहानी की अपनी देखो केस फर्स्ट की है, केस फर्स्ट देखो ध्यान लगी है कि फ्रॉम बैग ए ठीक है वाइट बॉल ट्रांसफर इन बैग बी, कि बी बैग दे विच केड़ी बॉल जा रही वाइट ठीक है। हुण ध्यान नाल देखियो जी इत्थे आपां की गल अनाउंस की थी, एक मिनट। तो बैग बी दे विच वाइट बॉल किन्नियां बन गईआं अपनियां, पंज तां वाइट हो जाणगीआं ते पंज ही ब्लैक होणगीआं। तो प्रोबेबिलिटी की आऊगी, पहला तो मैं थोड़ी कही बैग सीधी गल की है प्रोबेबिलिटी ऑफ वाइट बॉल फ्रॉम बैग बी, इतने मल्टीप्लाई। हुण इहदे नाल बैग बी दे नाल किहदी मल्टीप्लाई होनी है, सिलेक्टड सिलेक्टड नहीं ट्रांसफर बॉल फ्रॉम बैग ए, इन्नी गल दिमाग च रखियो। फर्स्ट केस है ना, हुण किहड़ी बॉल ट्रांसफर कीती है वाइट, ते वाइट बॉल बैग ए च किन्नी है, छे, नीचे टोटल किन्ना आएगा 13 इंटू ठीक है। सो वाइट बॉल बैग ए च बी च किन्नी हो गया पंज, सो टोटल किन्ना हो गया 10। सो सॉल्व कर दो 30/130 ठीक है ना। हुण केस सेकंड देखो कि फ्रॉम बैग ए ठीक है ब्लैक बॉल ट्रांसफर इन बैग बी, ते बैग बी दे विच जे आपां ब्लैक बॉल ट्रांसफर करदे हां ते बी बैग च की बन जूगा, चार तां वाइट सी, चार बॉलां तां अपनी वाइट ही है ठीक है, ते जे अपनी ब्लैक बॉल अगे जा रही तां किन्नी होई, छे हो गया ब्लैक बॉल। ते किहड़ा तरीका सी सवाल नूं सॉल्व करन दा भला, कि प्रोबेबिलिटी ऑफ इत्थे लिखो प्रोबेबिलिटी वाइट फ्रॉम बैग बी, प्रोबेबिलिटी ऑफ ट्रांसफर बॉल फ्रॉम बैग ए। हुण ए बैग च कड़ी बॉल ट्रांसफर हुई है ब्लैक ही हुई है, ते ब्लैक बॉल की प्रोबेबिलिटी किन्नी है ए च, 7/13 7/13 इंटू वाइट बॉल किन्नी है बैग बी दे विच, चार ही है ठीक है, तो 4/10 ठीक। वाइट बॉल तो बैग बी दे चार ही रहनी है क्योंकि बैग ए चो ब्लैक बॉल ट्रांसफर हुई है इसकी, सो ब्लैक बॉल की काउंटिंग वधी है, वाइट तो सेम ओनी रहूगी। सो इतने किन्ना 4/10 किन्ना 28/130, सो टोटल प्रोबेबिलिटी किन्नी बन गई, दोनों नू ऐड करो 30/130 + 28/130 58/130 ਇਹਦੀ ਕਟਿੰਗ ਕਰ ਦਿਓ 29/65। ਸੋ ਇਹ ਆਪਣੇ ਦਾ ਕੀ ਹੈ ਆਨਸਰ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਸਮ ਨੰਬਰ 22 ਦੇਖੋ ਕਿ ਤਿੰਨ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ ਡੱਬੇ ਹੈ ਯੂਨਸ ਏ ਬੀ ਸੀ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਰੈੱਡ ਅਤੇ ਬਲੈਕ ਬੋਲ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ,
ए च चार रेड है तीन ब्लैक है, बी च पांच रेड है चार ब्लैक है, सी च चार रेड है चार ब्लैक है। वन बॉल की ड्रा फ्रॉम ईच थ्री यूनो, कि मैं तिना डब्बे चो एक एक बॉल ड्रा की, मतलब टोटल तीन बॉल ड्रा हो गया। सो वट प्रोबेबिलिटी ऑफ डैट थ्री बॉल जिन्हें तीन बॉल पर ड्रा की है, कोई दो तो रेड हो एक की है ब्लैक हो, दो रेड एक ब्लैक। हम देखो ये उपर कोई कंडीशन नहीं लाई, हो सकता ए बी चो ब्लैक आ जाए सी चो रेड आ जाए, हो सकता ए सी चो रेड आ जाए बी चो ब्लैक आ जाए, हो सकता बी सी चो रेड आ जाए ए चो ब्लैक आ जाए, कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, सो देखो किमें करेंगे, प्रोबेबिलिटी सिंपली कटनी, बस कंडीशन बनानी है। हो सकता रेड बॉल की अपनी ए प्रोबेबिलिटी ए दे विच्चों की है रेड आ जाए इंटू बी दे विच्चों रेड आ जाए तो सी दे विच्चों ब्लैक आ जाए इतने ब्लैक, प्लस हो सकता प्रोबेबिलिटी ए दे विच्चों ही रेड आ जाए बी दे विच्चों ब्लैक आ जाए सी दे विच्चों रेड आ जाए, प्लस हो सकता है ए दे विच्चों अपनी ब्लैक आ जाए ते बी दे विच्चों भी रेड आ जाए सी दे विच्चों भी रेड आ जाए। ठीक है, इस तरह की कंडीशन बनूगी दे विच। सो देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यूरन दे विच्चों रेड रेड बॉल ऑन दी प्रोबेबिलिटी कितनी है 4/7, क्योंकि ए च रेड 4 है टोटल 7 हो गए, बी च किन्ना जुगा इंटू 5/7, तो सी च ब्लैक किन्ने 4 है 4/8, प्लस ए दे विच अपने को रेड किन्ने 4 है 4/7, बी दे विच ब्लैक किन्ने 4/9 है इंटू सी दे विच रेड किन्ने 4 है 4/8 हो जूगा। ओके, प्लस उस तो बाद ए दे विच ब्लैक किन्ने 3 है 3/7, बी च रेड किन्ने 5/9 इंटू सी च रेड किन्ने 4/8। ठीक है, तो इनू आप करेंगे सॉल्व। देखो कटिंग करते हैं ये 1/2, 2 9 कट दो, फिर इनू भी 1/2, 2 9 कट दो, ये कैंसल कुछ हो रहा कि नहीं हो रहा देखो ध्यान, इतने 2 आजगा इनू कट के ना 3 आजगा बस। ठीक है, तो एक सो देखो इतने 2 बचे ना 2 × 5 = 10, तो इतने 9 आ गया, बैग बी विच रेड 5 है टोटल 9 है 10/63 63, ते प्लस 8/63 प्लस इतने 5 आजगा तो इतने 42 आजगा। ओके, तो हम आप जो इन्हों का एलसीएम लवेंगे तो एलसीएम यह आऊगा 126, इतने 20 आजगा इतने 16 आजगा इतने 15 आजगा, तो 51/126 कटिंग कर दो 3 टेबल से 17/42, सो यह आंसर है। ओके, सम नंबर 22। उस तो बाद देखो जिन्हें भी सम है आ सम भी बिल्कुल सेम इस नाल ही है, 24 तो लेके 24, 25, 26 ते 27, ये चारों सम बिल्कुल सेम है। सो आपां इहदे विचों एक या दो सवाल सॉल्व करांगे, ठीक है, या 25 करांगे या 26 या 27 या 24, इन्हां तीनों चों एक या दो सवाल सॉल्व करांगे। सो इस तो बाद अपनी जी ये एक्सरसाइज की खत्म हो जूगी, ठीक है, कंप्लीट हो जू। सो उस 29 तो लेके 31, 30 तक जो सवाल है वो सेम रिपीट हो ही होंगे है, बोथ मतलब इंटरसैक्शन, बोथ मतलब इंटरसैक्शन एग्जैक्टली मन मतलब एक हो बाकी दोनों फेल उही कंडीशन है। ठीक है, सेम रिपीट ही इस तो बाद।
ਸੋ ਦੇਖਦੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜੇ ਦੋ ਸਵਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਸਮ ਨੰਬਰ 24 ਦੇਖੋ ਕਿ ਏ ਐਂਡ ਬੀ ਟੌਸ ਅ ਕੋਇਨ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਟਿਲ ਵਨ ਆਫ ਦੇਮ ਟੌਸ ਅ ਹੈਡ ਐਂਡ ਵਿਨ ਦਾ ਗੇਮ। ਕਿ ਮਤਲਬ ਏ ਐਂਡ ਬੀ ਕੋਈ ਦੋ ਪਰਸਨ ਹੈ, ਦੋਨੇ ਟੌਸ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਹੈੱਡ ਆ ਜਾਂਦਾ ਉਦੋਂ ਜਿੱਤ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਇਫ ਏ ਸਟਾਰਟ ਦਾ ਗੇਮ, ਜਿਹੜਾ ਏ ਆ ਉਹ ਗੇਮ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦਾ, ਫਾਇੰਡ ਦੇਅਰ ਰਿਸਪੈਕਟਿਵ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਵਿਨਿੰਗ। ਮਤਲਬ ਏ ਦੇ ਵਿਨਿੰਗ ਹੋਣ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਲੱਭਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਸਵਾਲ ਨੰਬਰ 24 ਅਤੇ 25 ਦੋਨੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸੇਮ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। 26 ਅਤੇ 27 ਵੀ ਦੋ, ਇਹ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸੇ ਨਾਲ ਦੀ ਹੈ, ਬਸ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਲੈਂਥੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ। ਮਤਲਬ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਿਰਫ ਏ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਕੱਢਾਂਗੇ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਵਾਰੀ ਸਰ, ਹਰੇਕ ਵਾਰੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਈਚ ਵਰਡ ਪਾ ਦੇਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਇਹਨੇ ਪਾਇਆ ਫਾਈਨ ਦੇਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ 24 ਅਤੇ 25 ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 24 ਸਵਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ, 25 ਦਾ ਆਪਾਂ ਅਗਲਾ ਹੈਂਟ ਹੀ ਲਵਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਦੇਖੋ ਏ ਗੇਮ ਕਦੋਂ ਜਿੱਤੂਗਾ, ਜਦੋਂ ਹੈੱਡ ਆਊਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬੀ ਕਦੋਂ ਜਿੱਤੂ, ਜਦੋਂ ਟੇਲ ਆਊਗਾ, ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਟੇਲ ਆ ਗਿਆ ਉਦੋਂ ਬੀ ਕੀ ਆਪਣਾ ਹਾਰ ਜੂਗਾ। ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਹੈੱਡ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ, ਮਤਲਬ 1/2 ਆ ਗਈ। ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਏ ਦੇ ਵਿਨਰ ਹੋਣ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਕਿੰਨੀ ਆ, 1/2 ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਆ ਏ ਦੇ ਵਿਨਿੰਗ ਹੋਣ ਦੀ। ਸੋ ਦੇਖੋ ਕਿਵੇਂ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਟੌਸ ਕੀਤਾ ਉਦੋਂ ਏ ਜਿੱਤ ਗਿਆ, ਗੇਮ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਫਿਰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫਿਰ ਟੌਸ ਕੀਤਾ, ਏ ਹਾਰ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਬੀ ਜਿੱਤ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਏ ਹਾਰ ਗਿਆ ਫਿਰ ਬੀ ਜਿੱਤ ਗਿਆ, ਪਰ ਗੇਮ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਚੱਲੂਗੀ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਏ ਜਿੱਤੂਗਾ। ਜਦੋਂ ਏ ਜਿੱਤ ਗਿਆ ਗੇਮ ਉਦੋਂ ਮੁੱਕੂਗੀ, ਬੀ ਦੀ ਜਿੱਤਣ ਦੇ ਨਾਲ, ਬੀ ਦੇ ਵਿਨਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਗੇਮ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਣੀ, ਫਿਰ ਏ ਜਿੱਤੂਗਾ, ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਗੇਮ ਮੁੱਕ ਗਈ। ਫਿਰ ਗੇਮ ਚੱਲ ਪਈ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਏ ਹਾਰ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਬੀ ਜਿੱਤ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਗੇਮ ਅੱਗੇ ਚੱਲੂਗੀ, ਫਿਰ ਏ ਆਪਣਾ ਕੀ ਹਾਰੂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਏ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਜਿੱਤਿਆ, ਫਿਰ ਏ ਆਪਣਾ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਜਿੱਤਿਆ, ਫਿਰ ਹੁਣ ਏ ਆਪਣਾ ਪੰਜਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਜਿੱਤੂਗਾ। ਫਿਰ ਏ ਹਾਰ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਬੀ ਜਿੱਤ ਗਿਆ, ਏ ਫਿਰ ਜਿੱਤ ਗਿਆ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਏ ਆਪਣੀ ਕੀ ਚੱਲੀ ਜਾਊਗਾ, ਵਿਨਿੰਗ ਹੋਣ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਚੱਲੀ ਜਾਊਗੀ। ਸੋ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਵੈਲਿਊ ਪੁੱਟ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿੰਨਾ ਅੰਸਰ ਆਊ, ਦੇਖੋ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਕਿ ਏ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ 1/2 ਹੈ, ਇੱਥੇ 1/2 ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਆ ਜੂਗਾ, ਫਿਰ ਇੱਥੇ 1/2 ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਆ ਜੂਗਾ, ਅਪ ਟੂ ਇਹ ਚੱਲੀ ਜਾਊਗਾ ਅਪ ਟੂ ਇਨਫਿਨਿਟੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹ ਬਣ ਗਈ ਆਪਣੀ ਜੀ ਪੀ ਦੀ ਫੋਰਮ ਬਣ ਗਈ, ਜੀ ਪੀ ਇਨਫਾਈਨਾਈਟ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਸਮ ਆਫ ਇਨਫਾਈਨਾਈਟ ਜੀ ਪੀ ਆਪਾਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਫਾਰਮ ਹੁੰਦਾ, ਏ ਅਪੋਨ 1-r। ਅਤੇ ਆਰ ਆਪਣਾ ਕਿੰਨਾ, ਸੈਕਿੰਡ ਟਰਮ ਨੂੰ ਫਸਟ ਟਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦਿਉ, ਸੋ ਕਿੰਨਾ ਬਚਿਆ, 1/2 ਦਾ ਸਕੇਅਰ। ਸੋ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਿਉ ਫਾਰਮੂਲਾ, 1/2 ਅਪੋਨ 1-1/2 ਦਾ ਸਕੇਅਰ। ਸੋ 1/2 ਅਪੋਨ 1-1/4, ਇਹਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, 1/2 ਅਪੋਨ 3/4, ਅਤੇ 1/2 ਇੰਟੂ 4/3, ਕੱਟ ਕੇ ਆਂਸਰ ਆ ਗਿਆ 2/3, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਇਹ ਸੀ ਸਮ ਨੰਬਰ 24 ਆਪਣਾ। ਸੋ ਇਸੇ ਨਾਲ ਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮ ਨੰਬਰ 25 ਹੈ ਕਿ ਇਹਦਾ ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ ਹੈਂਟੀ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੈਂਟ ਇਕੱਲਾ। ਕਿ ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਕੋਈ ਦੋ ਪਰਸਨ ਹੈ, ਉਹ ਡਾਈ ਥਰੋ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ 6 ਆ ਜਾਂਦਾ ਉਦੋਂ ਗੇਮ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਏ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਕਿ ਏ ਸਟਾਰਟ ਫਸਟ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਾਈਂਡ ਦੇਅਰ ਰਿਸਪੈਕਟ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਵਿਨਿੰਗ ਇਫ ਏ ਸਟਾਰਟ ਫਸਟ। ਕਿ ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਦੀ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਿਟੀ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਜੇ ਏ ਆਪਾਂ ਗੇਮ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰੇ। ਹੁਣ ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਏ ਗੇਮ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦਾ, ਦੋ ਜਾਣੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਏ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਜਿੱਤੂਗਾ, ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਏ ਹਾਰੂਗਾ, ਬੀ ਜਿੱਤੂਗਾ, ਫਿਰ ਏ ਜਿੱਤੂਗਾ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਨਾ, ਉਵੇਂ ਏ ਹਾਰੂਗਾ, ਬੀ ਜਿੱਤੂਗਾ, ਏ ਹਾਰੂਗਾ, ਬੀ ਜਿੱਤੂਗਾ, ਫਿਰ ਏ ਜਿੱਤੂਗਾ ਪੰਜਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਆ ਕੇ। ਉਹੀ ਕਹਾਣੀ ਫਿਰ ਚੱਲ ਪਈ।
प्रोबेबिलिटी ऑफ गेट सिक्स किन्नी होगी, मतलब 1/6, मतलब ए दे जितनी प्रोबेबिलिटी किन्नी है, 1/6, ठीक है। ते फिर वही गल, पहला तो आप ए दे हारने प्रोबेबिलिटी किन्नी है, वो अपनी किन्नी है 5/6 है, मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ बी किन्नी आ गई 5/6, क्यों उन्हें क्या ए गेम नू पहला स्टार्ट करता है, ठीक है, ए गेम नू पहला स्टार्ट करता है, इन्नी गल दिमाग च रखनी है। ते हजे आप फॉलो कर रहे हैं ए दे विनिंग होने की प्रोबेबिलिटी, ए दे विनिंग दी, क्योंकि इस सवाल के दो केस बन गए, पहला ए विनिंग करवाना फिर बी विनिंग करवाना है। सो देखो पहला ए जितया 1/6, फिर दोनों बारी ए हारूगा 5/6 की पावर 2 into 1/6, फिर 4 बारी ए हारूगा 5/6 की पावर 4 into 1/6 up to infinity। हुण ये जीपी फॉर्म डायरेक्ट नहीं बन रही, ये जो 1/6 कॉमन कढ़ांगे, इतने 1 बचूगा, ठीक है, फिर प्लस 5/6 की पावर 3 बचूगा up to infinity बचूगा, ठीक है। हुण बन गई जी पी, जी पी 1/1 - r, ठीक है, आर किन्ना 5/6 का स्क्वेयर, इन सॉल्व कर देने पर 1/6 1/1 - 25/36 1/6 ते 1/11/36 आपां इनू लिख सकते हैं 1/6 into 36/11, सो कट हो गए 6/11 आंसर आ गया, ठीक है। प्रोबेबिलिटी ए दे विनिंग दी किन्नी है 6/11। वैसे बी वास्ते जो सवाल करांगे तो आपां किवें करांगे, उन्हों करने दो तरीके है। पहला तरीका बिल्कुल ए दे नाल दा जो कि बिल्कुल लेंथी होगा, तो देखो किवें करांगे आपां। देखो पहले गेम तो स्टार्ट करनी ए ने, ठीक है, पहली गल तो एक गल दिमाग च रखो, क्योंकि ए स्टार्ट फर्स्ट, हुण बी नू जिताउणा है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी किन्नी आ गई अपने कोल 5/6, ते प्रोबेबिलिटी ऑफ ए किन्नी रहेगी 1/6 रहेगी, क्योंकि ए विनिंग दी प्रोबेबिलिटी है, ए नॉट विनिंग दी है, ठीक है। सॉरी हुण विनिंग दी प्रोबेबिलिटी 1/6 है, क्योंकि हुण आपां बी जिता रहे हैं, तो बी ए दी किन्नी है 5/6, ओके। हुण देखो बी वास्ते की है, हुण ए ने गेम पहला स्टार्ट करनी है, सो पहला तो ए ही खेडूगा, ए आपां नहीं जिताउणा, सो बी जिताउणा है, बी दूजे नंबर दे, ठीक है, फिर बी दूजे नंबर दे आजूगा, फिर बी चौथे नंबर दे आजूगा, फिर बी छेवें नंबर दे आजूगा, उही दो दो फर्क चलूगा, क्योंकि दो जने है ए ते बी, ता ही दो दो फर्क पै गया, जे तीन जने होंदे फिर तीन तीन का फर्क पै जांदा, तीन तीन का गैप पै जांदा इन्हां विचाले, है ना। फिर प्लस, फिर ए जितया बी हारिया, बी दी हारने प्रोबेबिलिटी उही है 5/6, फिर ए खेडिया फिर बी जितया, प्लस फिर ए खेडिया बी हारिया, फिर ए खेडिया फिर बी हारिया, फिर ए खेडिया फिर बी जितया, अप टू इनफिनिटी एन चली जाना है, फिर इतने पर वैल्यू भर देंगे, ठीक है, फिर उन्हें सॉल्व कर देना है, सेम वही जी पी बन जाओ, जहाँ तक इनू आप सॉल्व कर सकते हैं। तो नहीं एक होर तरीका देखो, हूँ आप बी नू जिताउणा है, तो बी नू बी दे विनिंग होने की प्रोबेबिलिटी किन्नी हो जूगी, ए नू 1 दे विचों माइनस कर दो ना, दो ही तो बंदे है, आंसर 5/11 आ गया, भावें ए कर लो तो भावें एवें कर लो प्रोपर तरीके नाल जो तुहानू सही लगे, ठीक है। सो 25 का सैकेंड पार्ट देखो, ये वाला ए सिर्फ आप हैंटी नोट करा कि ए कदों जितूगा, जो अपने को है दो डाई है,
दो डाई दे उदों ही ए जितूगा जो दोनों का टोटल कितना बनूगा 10 बनूगा। सो टोटल 10 कदों कदों बनूगा, एक तां जदों 6 4 आ गया, एक 4 6 आ गया, एक 5 5 आ गया। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ 10 कितना आएगा 3 बाय 36 1 बाय 12। ठीक है, तो फिर ए अपना कदों जितूगा जो प्रोबेबिलिटी कितनी है 1 बाय 12। तो बी कदों जितूगा जो ए हारूगा, तो ए दे हारने की प्रोबेबिलिटी कितनी है 11 बटा 12। ठीक है, सेम वही सॉल्व करना, पहला ए नूं जिताउणा है, तो ए कदों जितू जो पहले नंबर पर ए आऊगा, फिर तीजे नंबर पर जो ए आऊ, फिर पंजे नंबर पर ए आऊगा, ए करके मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ ए प्लस जो प्रोबेबिलिटी ए हार गई बी जित गई फिर ए जितूगा प्लस फिर ए हारूगा बी जितूगा फिर ए हारूगा बी जितूगा फिर ए जितूगा इस तरीके। फिर इसे वैल्यू पुट करके सवाल को सॉल्व कर देना एज ए होमवर्क। ठीक है, कर दूंगे ना, तो जो बी ने जिता होना वन के माइनस कर देंगे ए न। ठीक है, सिंपल सॉल्व कर देंगे, वैल्यू पुट कर देने वेखो 1/12 प्लस हम दो बारी ए हारूगा 11/12 की पावर 2 × 1/12 प्लस फिर 1/12 एक करी तो 11/12 की पावर 4 अप टू इनफिनिटी। तो 1/12 कॉमन लवेंगे आप इतने 1 + 11/12 की पावर 2 प्लस 11/12 की पावर 4 अप टू इनफिनिटी। तो लगा दो फॉर्मूला जी पी का, ए अपॉन 1 - r 1/12 1/144 माइनस 121/144। तो इन पर सॉल्व करांगे तो 1/12 × 144 उपर चला जाऊगा तो नीचे आ जाऊगा 21 दे विचों करांगे माइनस 123। ठीक है, सॉरी कला 23 बचूगा, इन आ कट दो, तो आंसर आ गया 12/23 ए दे विनिंग दी। ठीक है, किन्नी है 12/23। तो बी नू विन करवाना है तो वन ए नू वन दे विचों माइनस कर दो, बी अपना उदों जित्तू जदों ए हारूगा तो ए नू वन दे विचों माइनस कर दो। ठीक है, किन्ना आ गया अपना आंसर 11/23। ठीक है, हाँ जी, सम नंबर 26 तो 27 दोनों बिल्कुल सेम है, आप सवाल नंबर 26 सॉल्व करेंगे, 27 तुसी अपने आप ट्राई करना। ठीक है, तो बस इस तो बाद अपनी एक्स 3b की 3b भी कंप्लीट हो जाएगी। सो देखो कि ए तो बी सी तीन परसन है और डाई नू थ्रो करते हैं, जो उन्होंने 6 मिल जाता फस्ट के उपर जिन्हों 6 मिल जाता वो कि गेम विन कर जाता है। ए टेक फस्ट चांस, ए नू पहला चांस मिलता फिर बी नू मिलता फिर सी नू मिलता है, प्रोसैस रिपीट टिल वन ऑफ दैम गैट अ सिक्स एंड विन द गेम। कि जो उन्होंने जिन्हों 6 मिल जाए गेम जीत जाता है। फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ ईच फोर विनिंग द गेम, दसना है कि आप हरेक नू 6 जो आ हरेक की जित हरेक जितने प्रोबेबिलिटी लभनी है। फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ ईच फोर विनिंग द गेम। सो देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ 6 किन्ना 1/6, तो नॉट गैटिंग 6 उहदी किन्नी 5/6, जो 6 आउंदा उहदा गेम सक्सैस हो जांदी मतलब जित जांदे विन हो जांदे, तो जो नॉट 6 नहीं आउंदा उहदा नॉट विन हुंदा। ठीक है, तो हुण आपां सॉल्व करना इहनूं, देखो कि पहला आपां ए नूं जिताउणे आ कि ए पहला चलूगा। ठीक है, पहला ए चलदा, जो ए चलता पहला ए जित गया, फिर दूजी वारी फिर ए नहीं जितया, फिर ए भी नहीं जितया, बी जित गया सी जित गया। ठीक है, तो फिर उस बाद देखो फिर ए जितया। हुण एक गल देखो, हुण तीन जने ना ए ते बी ते सी तीन जने आ, हुण पहली बारी ए जितया फिर तीन जने, हुण तीन तीन का गैप पऊगा, पहले नंबर पर ए जितया फिर जाके चौथे नंबर पर ए जितूगा फिर सत्तवें नंबर पर जितू जाके।
एक दो तीन चार, ठीक है। फिर ए हार गया, फिर बी जीत गया, सी जीत गया, फिर ए हार गया, बी जीत्या, सी जीत्या, ते ए जीत्या। अप टू चल ए का मैं चली जाऊंगा। हजे अपन ए नु जिता रहे हैं, ठीक है। हम ए जीतने प्रोबेबिलिटी कितनी है, 1/6 है। फिर 3 बारी ए हार गया, मतलब 5/6 आ जूगा, तो ए जीत गया, 1/6 आ गया प्लस। फिर 6 बारी ए हारिया, मतलब 5/6 आ जूगा, तो नाल 1/6 अप टू इनफिनिटी। हुण जी पी फॉर्म बन गई है, जो 1/6 बाहर कढ़ो, 1+5/6 5/6 अप टू प्लस इनफिनिटी। इनू ऐड कर दो, 1/6 ए अपॉन 1 - r, ठीक है। आर अपनी किन्नी है, 5/6 ही है ना, 1/6 1/125, ते नीचे इतने आ जाऊगा 216। इन सॉल्व कर देने पर 1/6 216 ऊपर जाऊगा, ये 200 एलसीएम लैके सॉल्व करा, 216 के 125 माइनस करा, तो आंसर जो 91, 36/91। ए जितनी प्रॉबिलिटी किन्नी है, 36/91। हुण देखो, हुण इत्थे गल एक भी की स्टेटमेंट विच कि ए नू पहला चांस मिलता है, पहला चांस किनू मिलता है, ए नू। हुण देखो, हुण आपां बी जितना है, बी की जितनी प्रोबेबिलिटी कितनी है, 1/6। पर गल ये है, पहली पहला चांस ए नू मिलता है, मतलब पहली बारी तो जो ए नू प्रोबेबिलिटी है, जी ए की प्रोबेबिलिटी है, यदा मतलब ये है। इतने थोड़ी अपन लिखने गलती कर गए, मतलब ए जितया जिथे बी तो सी पाया ना, वह मतलब ये है बी तो सी पाया पहली बारी, उदो मतलब ए, वह मतलब यही है कि ए अपना नहीं जितया, ए नॉट, ठीक है, यदा मतलब ये है, ठीक है। आप बी सी पा गए भुलेखे ना, कला ए है, मतलब ए जितया, फिर इतने ए हारिया। हुण देखो, पहला ए चलिया, फिर बी चलूगा, पर ऐतकी जिता कि बी नू, हुण पहले नंबर पर बी चलता नहीं, सो पहले नंबर पर बी हारूगा, नॉट बी, मतलब प्रोबेबिलिटी ए फिर ही चलू ना, क्योंकि पहला चांस ही उन्होंने मिले, फिर दूजे नंबर पर जाके बी जितूगा। हुण दूजे नंबर पर बी जितया, हुण 3 परसन है, फिर 5वें नंबर पर बी जितूगा, फिर 8वें नंबर पर बी जितूगा, ठीक है, प्लस पा लो। फिर पहले नंबर पर ए जितूगा, मतलब बी हारूगा, फिर बी हार गया, फिर सी जितूगा, मतलब फिर बी हार गया, ठीक है। फिर ए जितूगा, फिर बी हार गया, फिर जाके बी की वारी आऊगी 5वें नंबर पर, फिर 8वें नंबर पर बी की वारी आऊगी, क्योंकि पहला ए जितया, फिर बी तो आप जिता नहीं गा, फिर सी जितया, मतलब बी हार गया, फिर ए जितया, मतलब बी हार गया, फिर आप जी बी नहीं जिता, फिर सी जित गया, मतलब बी हार गया, फिर ए जित गया, बी हार गया, 1 2 3 4 5 6 7, फिर बी 8वें नंबर पर जित गए जाके, ठीक है। बी जितनी प्रोबेबिलिटी कितनी है, 1/6 ही है, बस इन्नी गल ध्यान समझो, आ वाली एक इन ध्यान समझ लो बस। सो देखो कि बी नहीं जितया, 5/6 × 1/6, ठीक है। हुण बी अपना 4 वारी नहीं जितया, 4 वारी नहीं जितया, सो यदा मतलब 5/6 4 नाल 1/6। हुण इत्थे बी अपना की है, 7 वारी नहीं जितया, प्लस 5/6 7 नाल 1/6, ठीक है। हुण प्लस अप टू इनफिनिटी, हुणे फिर जी पी बन गई। हुणे 5/6 ते गुणा 1/6 कॉमन लो, अंदर बचे इत्थे 1 बचा है,
ਇੱਥੇ 5/6 3 ਬਚ ਗਿਆ, 5/6 6 ਬਚ ਗਿਆ ਅਪ ਟੂ ਇਨਫਿਨਿਟੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਲਾ 1/6 ਵੀ ਕੋਮਨ ਲੈਂਦੇ ਤਾਂ ਵੀ ਜੀ ਪੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ, ਪਰ ਕੈਲਕੂਲੇਸ਼ਨ ਔਖੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ 5/36 ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਲਗਾ ਦਿਓ ਫਾਰਮੂਲਾ 1/(1-R) ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਉਹੀ ਬਚੂਗਾ 5/36 × 216/91। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੇਮ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਸੋਲਵ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਉਹੀ ਕਹਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੱਟ ਦਿਓ 6 × 30/91, ਇਹਦਾ ਕੀ ਹੈ ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸੀ ਨੂੰ ਜਿਤਾਉਣਾ ਹੈ, ਪ੍ਰੋਬੇਬਿਲਟੀ ਆਫ ਸੀ। ਹੁਣ ਪ੍ਰੋਬੇਬਿਲਟੀ ਆਫ ਸੀ ਫਿਰ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਵੀ ਹੈ, ਸਿੱਧਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਕਿ 1 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰੋਬੇਬਿਲਟੀ ਆਫ ਏ ਪਲੱਸ ਪ੍ਰੋਬੇਬਿਲਟੀ ਆਫ ਬੀ ਕੀ ਹੈ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦਿਉ, ਮਤਲਬ ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਨੂੰ ਜੇ ਹਰਾ ਦਈਏ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਸੀ ਆਪੇ ਜਿੱਤੀ ਜਾਓ, ਹੈ ਨਾ, ਸਿੱਧੀ ਤਰੀਕਾ 1-36/91 + 30/91। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਸੋ 1-66/91 91-66/91 ਕਿੰਨਾ ਗਾ 25/91। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਿੱਧੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸੋਲਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਜੇਕਰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਸਵਾਲ ਬਹੁਤ ਲੈਂਥੀ ਹੋ ਜੂ ਫਿਰ, ਪਰ ਹੈਂਡ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਲਿਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੇ ਸੀ ਨੂੰ ਜਿਤਾਉਣਾ। ਸੋ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਸੀ ਦੀ ਜਿਤਨੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਕਿੰਨੀ ਹੈ 1/6, ਅਤੇ ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਦੀ ਜਿਤਨੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਕਿੰਨੀ ਹੈ 5/6। ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਐਂ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਉੱਡ ਭੁਲੇਖੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੇ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਏ ਜਿੱਤੂਗਾ ਉਹਦੀ 5/6, ਬੀ ਜਿੱਤੂਗਾ ਉਹਦੇ 5/6, ਜਦੋਂ ਸੀ ਜਿੱਤੂਗਾ ਉਦੋਂ 1/6। ਪਰ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸਟਾਰਟ ਤਾਂ ਗੇਮ ਏ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸੀ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਸੀ ਜਿਤਾਉਣਾ ਹੈ ਸੀ। ਸੋ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਤਿੰਨ ਗੈਪ ਆ ਲਓ, ਫਿਰ 6ਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸੀ ਹੋਊਗਾ, ਫਿਰ 9ਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ, ਫਿਰ ਏ ਜਿੱਤਿਆ ਬੀ ਸੀ, ਫਿਰ ਏ ਬੀ ਸੀ ਪਲੱਸ ਏ, ਫਿਰ 9ਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਆਪਾਂ। ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਸੀ ਹੈ ਨਾ, ਨੋਟ ਸੀ ਪਾਓ ਇੱਥੇ ਕਿ ਸੀ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਜਿਤਾਇਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਨੋਟ ਸੀ, ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਏ, ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਬੀ, ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ ਆਫ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਦੇਖੋ ਸੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਿਲਟੀ 1/6 ਹੈ, ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਦੀ ਕਿੰਨੀ 5/6। ਸੋ 5/6 2 ਅਤੇ 1/6। ਹੁਣ ਆਪਣਾ 5 ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਸੀ ਹਾਰਿਆ, 5/6 × 5 × 1/6। ਠੀਕ ਹੈ, ਪਲੱਸ ਹੁਣ ਆਪਣਾ 8 ਵਾਰੀ ਸੀ ਹਾਰਿਆ, 5/6 × 8 × 1/6 ਅਪ ਟੂ ਇਨਫਿਨਿਟੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ 25/316 ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਤਾਂ ਕੋਮਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਕੀ ਬਚੂਗਾ 1+5/6 3, ਸੇਮ ਉਹੀ ਜੀ ਪੀ ਬਣ ਗਈ 5/6 6 ਅਪ ਟੂ ਇਨਫਿਨਿਟੀ। ਇਹਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨੇ 25/316, ਇਹਦੀ ਜਦੋਂ ਮਾਈਨਸ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਫਿਰ ਆਜੂਗਾ 216/91 ਆਜੂਗਾ ਸੋਲਵ ਕਰਕੇ, ਸੇਮ ਪਹਿਲਾਂ ਸੋਲਵ ਕੀਤੀ ਵੀ ਹੈ ਸੇਮ ਸਟੈਪ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ 36 ਹੈ ਅਤੇ 25/36 × 216/91। ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਨਾ 36 ਨੇ 216 ਹੈ, 216 ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਗਏ, ਸੋ ਬਚਿਆ ਕਿ 25/91, ਇਹ ਆਪਣਾ ਕਿਹਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਸਮ ਨੰਬਰ 27 ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸੇਮ ਇਸ ਨਾਲ ਦੇ ਲੈਂਥੀ ਜਾਏਗਾ ਬਿਲਕੁਲ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਟਰਾਈ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਸੋ ਇਸ ਨਾਲ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ 13B ਵੀ ਆਪਣੀ ਕੀ ਹੈ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ।